सबसे पहले अभी चल रहा है एक फांसी का पान। ये फांसी का पान ऐसा है, पहले जैसे एलोपैथिक का इलाज करा लो आप, यदि वहाँ से यदि आपको फर्क नहीं पड़ता है तो आयुर्वेदिक जो अपना पान है इसका उपयोग कर लो। एक आपने राजा राणा पान बनाया, उसकी क्या विशेषता, उसको कैसे तैयार था? वो एक सुहाग जोड़ा है, गोल्डन नाइट का पान है। अभी 1 महीने पहले ही कानपुर गए थे वो, और उसके अंदर स्वर्ण भस्म है, शिलाजीत है, अगर है, यानी जितने आयुर्वेदिक आइटम है, एलोपैथिक कुछ भी नहीं है इसके अंदर। ये सब डाला जाता है, तो उसको पान को आधे घंटे पहले खाया जाता है। और कोई पान की विशेषता? एक अपना आइसक्रीम कोन पान है, ये अभी साल भर पहले चालू करा है। एकदम बैठे बैठे सोचा कि आइसक्रीम कोन के अंदर आइसक्रीम तो मिलती है, पान क्यों ना बनाया जाए। तो एक ये विशेष प्रकार का कोन इसको तैयार, ये कोन एक अलग से बनवाते हैं। ये कौन है, ये चॉकलेट कौन है, और इसके अंदर चॉकलेट है, फिर बीच में पान है, फिर लिक्विड चॉकलेट, फिर चॉकलेट, ऊपर ड्राई फ्रूट, है ना। पूरा आइसक्रीम जैसे ही लगता है पूरा। कितने की क्या कीमत है इस पान की? ये 100 रुपये का। आपका नाम बता दें। महेंद्र सिंह गहलोत।